हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं अपने चैनल के माध्यम से। दोस्तों, मैं हमेशा यही कामनाएं करती हूं कि आप लोग भी स्वस्थ रहे और मस्त रहें। दोस्तों, आज मैं आप लोग के साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करने जा रही हूं जिसके इस्तेमाल करके आप अपने पुराने से पुरानी खांसी को हमेशा हमेशा के लिए जड़ से मिटा सकते हो। दोस्तों, आजकल के समय में खांसी से बहुत सारे लोग परेशान रहते हैं। दोस्तों, खांसी से छुटकारा पाने के लिए बहुत सारे लोग कई तरह की दवा खाते हैं या सिरप पीते हैं, तभी भी उन लोगों की खांसी दूर नहीं हो पाते हैं। रात को सोते समय बहुत ज्यादा खांसी हो रहा है तो आप लोग बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं। दोस्तों, जब खांसी बहुत ज्यादा हो जाता है तो इससे रात को अच्छे से नींद नहीं आती है और आदमी चैन से सो नहीं पाते हैं और कई तरह के सीने में दर्द हो जाते हैं। दोस्तों, अगर आपके घर में छोटे बच्चे भी खांसी से परेशान है तो उनके लिए ये दवा बहुत ही कारीगर है, क्योंकि छोटे बच्चे को जब खांसी हो जाता है उनको भी कई तरह की तकलीफ होता ही रहता है। दोस्तों, कभी कभी ऐसा होता है खांसी का दवा अधिक खाने पीने पर कई तरह के साइड इफेक्ट होता ही रहता है। इससे हमारे सेहत पर बुरा प्रभाव पड़ता है। दोस्तों, आज मैं एक ऐसी चीज बताने वाली हूँ जिसका इस्तेमाल करके 3 से 4 दिन में पुराने से पुराने खांसी को हमेशा हमेशा के लिए दूर कर सकते हो। चाहे वो खांसी कितनी भी पुरानी हो, या बलगम वाली खांसी हो या सूखा खांसी हो, तो ये दवा सभी तरह के खांसी को हमेशा हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक देखें। जब आखिरी तक देखेंगे तभी तो आपको पूरी जानकारी अच्छे से प्राप्त होगी। दोस्तों, अभी तक हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें कि जब मैं कोई भी वीडियो डालूं तो सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप लोग उसे जल्द से जल्द देख सकें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस घरेलू नुस्खे को। दोस्तों, ये नुस्खा खांसी को जड़ से खत्म करने के लिए बहुत ही बेहतरीन है। दोस्तों, हमने यहाँ पर लिए हैं सुहागा। दोस्तों, ये सुहागा दिखने में फिटिकरी जैसा दिखता है, पर फिटिकरी से बहुत ज्यादा सफेद होता है। दोस्तों, ये सुहागा पंसारी के दुकान पर बहुत आसानी से मिल जाएगा। इससे आप अपनी पुरानी से पुरानी और जिद्दी से जिद्दी खांसी को हमेशा हमेशा के लिए मिटा सकते हो, क्योंकि ये खांसी को दूर करने में बहुत ही कारीगर है। दोस्तों, इस सुहागे को थोड़ा सा लेना है और थोड़े से ले करके और लोहे के तवे पर इसे अच्छी तरह से भून लेना है। और दोस्तों, जब भुना जाएगा उसके बाद इसे ठंड होने के लिए रख देना है। दोस्तों, जब ठंड हो जाएगा उसके बाद सुहागा को बारीक पीस करके पाउडर तैयार करना है। दोस्तों, अब दूसरी चीज उसमें ऐड करना है हनी। दोस्तों, 2 चम्मच की मात्रा में आपको हनी लेना होगा और आधी चम्मच आपको सुहागा पाउडर लेना होगा और सुहागा पाउडर को हनी में मिक्स करना है और मिक्स करके रात को जब सोने जाते हो उसी समय आपको खाकर सो जाना है। दोस्तों, सुबह देखिएगा कि आपकी खांसी थोड़ा कंट्रोल हो गया है। दोस्तों, ये घरेलू जड़ी बूटी है, इससे आपकी पुराने से पुरानी खांसी हमेशा हमेशा के लिए गायब हो जाएंगी। दोस्तों, इसका इस्तेमाल 3 से 4 दिन तक करेंगे तो आपके पुराने से पुराने खांसी हमेशा हमेशा के लिए जड़ से मिट जाएगा। चाहे वो बलगम वाला खांसी हो या सूखा खांसी हो या ऐसा ही खांसी हो, ये तीनों खांसी आपकी हमेशा हमेशा के लिए जड़ से मिट जाएगा। दोस्तों, ये दोनों दवा खांसी को मिटाने के लिए बहुत ही आसान है। दोस्तों, ध्यान में रखना है कि सुहागा को कभी भी कच्चे की पाउडर नहीं बनाना है, क्योंकि ये कच्चे सुहागे आपके दांतों के लिए बहुत ही नुकसान पहुंचाता है। जब इसे थोड़ा सा भून लेंगे तभी तो आप सुहागा को पाउडर बना करके खा सकते हो। चलिए दोस्तों, आज की हमारी वीडियो यहीं तक। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर और कमेंट करना न भूले। दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।